हेलो फ्रेंड्स। आज जो हम अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं वो है एक माइक की। एक ऐसा माइक जो नए यूट्यूबर्स में, अधिकतर प्रोफेशनल यूट्यूबर्स में भी काफ़ी फेमस है। इसकी तारीफ तो बहुत सुनी है, काफ़ी अच्छा माइक है। तो आज हमने उसको ख़रीदा है अपने पैसों से, और इसकी आज हम अनबॉक्सिंग करेंगे, रिव्यू करेंगे, देखेंगे क्या है कैसा है। और जहाँ तक सुना है ये माइक हर किसी के पास होना चाहिए, हर यूट्यूबर के पास होना चाहिए। काफ़ी अच्छी कीमत में और एक काफ़ी किफ़ायती कीमत में ये माइक हमको मिलता है। तो आइए इसको ओपन करते हैं और देखते हैं कि हमको क्या है इसमें। ओके, तो ये हमने खोल लिया है और जो माइक है वो है जी हाँ, बोया का BY-M1 माइक। जी हाँ दोस्तों, ये है काफ़ी अच्छा। इसमें मतलब आवाज़ आती है, काफ़ी क्लियर आवाज़ आती है। तो देखते हैं क्या है। तो ये हमारा बॉक्स है, जैसा कि आप सब देख सकते हैं। और इसमें देखते हैं ओपन करके कि इसके अंदर क्या है। तो लेट मी ओपन इट। ओके, तो ये हम अपना बॉक्स ओपन कर रहे हैं। और इसमें जो हमको, ओह वाह, अच्छा, तो ये हमको एक पाउच मिलता है। जैसा कि आप देख रहे हैं, पाउच एक अच्छी क्वालिटी का पाउच है और इसमें इसी में सब कुछ सामान है। अब देखें आप तो डब्बे में कुछ भी नहीं है, खाली डब्बा है। और इसके साथ कुछ ये आए हैं स्टिकर्स जैसे। और ये डब्बे में से ये बुकलेट वगैरह भी है। कौन पढ़ता है इनको, बट जो भी है। तो ये है। अब हम पाउच के अंदर देखें तो पाउच के अंदर हमको क्या क्या मिलता है। पाउच के अंदर हमको सबसे पहले मिलता है एक केबल। वाह, इसकी लेंथ आप देख सकते हैं काफ़ी बड़ी है। इस गुच्छे को देखकर ही आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितनी बड़ी लेंथ होगी इसकी। आराम से काफ़ी कुछ कवर कर लेता होगा ये। इसके ऊपर लिखा है क्या? इसके ऊपर तो मुझे ऐसा कुछ दिख नहीं रहा कि कितनी क्या लेंथ वगैरह है, बट आई थिंक देख के हमें पता चलता है काफ़ी है। ये उसका बेसिक डिटेल है, अगर आप पढ़ना चाहें टाइम निकाल कर। और तो ये एक हो गया। आई थिंक यहाँ पे इसमें बैटरी सेल लगने के लिए जगह है। यहाँ पे कैमरा फंक्शन है और स्मार्टफोन का फंक्शन है। आप इसको स्विच से ऑन और ऑफ कर सकते हैं। ये है जहाँ पे ये आपका मेन माइक है। और ये आपका कनेक्टर है जो मोबाइल में लगेगा। ये केबल है और काफ़ी बड़ी केबल है, इसमें शायद बैटरी लगती है। इसको हम और देखते हैं और इसके अंदर क्या है। तो और इसके अंदर, ओके, ये एक और पाउच है जिसमें एक बैटरी है। मैं आपको बताता हूँ उसमें क्या है। और देखते हैं हम साथ में क्या है। तो ये तो पता नहीं क्या है, ये कुछ तो भी है। और ये अगेर फिर से क्वालिटी सर्टिफिकेट का इशू है कि क्वालिटी अच्छी है, टेस्टेड है। और ये पाउच खाली। अब ये जो हमको दूसरा पाउच मिला है छोटा सा, इसमें हम देखते हैं इसमें क्या क्या है। तो इसको अगर हम ओपन करें तो ये हमने इसको खोल लिया है। अब इसके अंदर हमको एक क्लिप है। क्लिप मेरे ख्याल से ये आपको इस माइक में लगानी होगी ताकि इसको आप कहीं भी टी शर्ट वगैरह कहीं जहाँ इसको चाहे वहाँ इसको अटका सके, उसके लिए क्लिप है। और साथ ही में उसके बड़ा कनेक्टर है। तो बड़ा कनेक्टर आपको जैसे किसी चीज़ में जहाँ पे आपका एक छोटा कनेक्टर फिट ना हो, तो फॉर एग्जांपल आपका मान लीजिए अगर इस तरह का कोई पुराना लैपटॉप हो या फिर आपके कैमरास हो, उसमें कहीं अगर कोई कनेक्टर फिट करना हो। और ये है एक तरह का फ़िल्टर है जिससे आपकी आवाज़ जो नॉइस रहती है, जो आसपास की जो नॉइस रहती है वो ख़त्म हो जाती है। और अधिकतर यूट्यूबर्स के पास आपने देखा होगा इस तरह का माइक रहता है, वो इसको यहाँ पे फिट कर लेते हैं इस तरह से। और जी हाँ, अब और क्या है इसमें। और ये एक बैटरी है। जहाँ तक मैंने सुना है इसकी बैटरी लाइफ काफ़ी अच्छी है। एक ही जो सेल है वो काफ़ी महीनों तक चलता है, या कई कई केसेस में तो सुना है कि साल भी नहीं लगे, बट एक कुछ महीने हम मान के चल सकते हैं कि ये बैटरी अच्छी चलेगी। तो आइए देखते हैं हम इसको कैसे लगाना है, इसको कैसे फिट करना है। कहाँ गया? अरे खो गया क्या? ये रहा, मिल गया।
तो अब हमें इसको कैसे फिट करना है ये देखते हैं इसको। ओके, तो ये आपको केस दिख रहे हैं, इसमें स्प्रिंग लगी है और प्लस और माइनस। तो प्लस नीचे की साइड और ऊपर की साइड जैसा भी आपको, बेस्ड ऑन डायरेक्शंस विच हैव बीन गिवन हियर कैन यूज इट। तो अभी तक वैसे बेसिकली जो आप आवाज़ सुन रहे हैं वो मेरे मोबाइल से आ रही है, और इसके बाद हम इसको देखेंगे कि कैसे इसको लगाने के बाद जब हम इस माइक को यूज़ करते हैं तो किस तरह का हमको फीडबैक मिलता है, किस तरह की वॉइस आती है क्या। आप देखेंगे मैंने इसको फिट कर दिया है, अब मैं इसको फिक्स करूं। ओके, और अब मेरे ख्याल से तैयार है। मैं अब आपको एक डेमो दे के बताता हूँ कि किस तरह से इसके थोड़ा सा मैं वायर खोल लेता हूँ ताकि इसकी लेंथ जो है वो थोड़ी मेरे हिसाब से ठीक हो सके। तो दोस्तों, जैसे इसमें इंस्ट्रक्शन दिए हैं कि अगर आपका कैमरा हो तो आपको ऑन करने की ज़रूरत है, कैमरा ना हो या स्मार्टफोन से डायरेक्ट यूज़ कर रहे हैं तो इसको ऑफ ही रहने दें, या मतलब नीचे की तरफ रहने दें। तो लेट्स सी अब कैसी आवाज़ आती है। हेलो। तो दोस्तों, अब जो आवाज़ सुन रहे हैं वो इस माइक के थ्रू आ रही है। मैं उम्मीद करता हूँ कि शायद इस माइक के थ्रू आपको बेटर क्वालिटी की आवाज़ सुनाई आ रही हो। कैसी आवाज़ आती है अब मैं इसको जब अनप्लग करूँगा उसके बाद ही देख पाऊँगा। अभी तो मैं उसी मोबाइल से रिकॉर्ड और उसी मोबाइल से वो कर आवाज़ रिकॉर्ड। तो अब मैं इसको अनप्लग करके देखता हूँ। एक बार मैं 1 2 3 बोलूँ जो सब बोलते हैं। हेलो, माइक टेस्टिंग 1 2 3, और लेट्स सी अब इसको निकालने के बाद दोबारा से हम क्या फीडबैक मिलता है आवाज़ का। और इस प्रोडक्ट की एफिलिएट लिंक भी इस कमेंट सेक्शन में होगी, अगर आपको अच्छा लगता है तो आप वहाँ से जाकर उसको खरीद सकते हैं। और दैट इज़ ऑल। थैंक यू सो मच दोस्तों, थैंक यू सो मच ये रिव्यू देखने के लिए। अपने इस वीडियो को ज़रूर लाइक और शेयर करें और इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। थैंक यू। बोया माइक M1, वाह मज़ा आ गया।